درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: إذا خطب اهمرت عيناه وعلى صوته اشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول: صبحكم ومساءكم، ثم يقول: بئست أنا والساعة كهاتين، ويقرن إصبعي السبابة والوسطى، ثم يقول: أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ثم يقول: أنا أولى بكل مؤمن من نفسه وماله، من ترك مالا فلأهله، ومن ترك دينا أو زياء فإلي وعلي، أو كما قال عليه السلام. سر محترم علماء کرام، حاضرین جلسہ، بزرگان محترم، اللہ تعالیٰ کی مہربانی، اس کا احسان اور کرم ہے، آج کا یہ پاکیزہ اجلاس جو جمعیت علماء کے زیر انتظام اصلاح معاشرہ کے حساس موضوع پر منعقد کیا گیا، آپ نے ابھی حضرت مولانا مدحت صاحب دامت برکاتہم کی زبان سے سماج میں پھیلی ہوئی برائیاں اور ان سے بچنے کا طریقہ ضروری باتیں سماعت فرمائی. آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ 25 سالوں سے ریاستی جمعیت علماء نے پورے صوبے میں اصلاح معاشرہ کا آشرہ مسلسل منانے کا پروگرام جمعیت علماء چلاتی. ایسا کیوں کیا جا رہا ہے اور ایسا کیوں کرنا پڑ رہا ہے، یہ بات میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. ویسے ہماری گفتگو 3 باتوں پر مشتمل ہوگی، جس کی پشت پر اللہ کے نبی کا یہ فرمان ہوگا، مگر گفتگو کرنے سے پہلے میں آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں. آدمی جب متوجہ ہو کر دین کی بات سنتا ہے تو بات سمجھ میں آتی، جب بات سمجھ میں آتی ہے تو عمل کرنے کا جذبہ، دائیہ، طلب، تڑپ، تمنا، شوق، چاہت پیدا ہوتی، اور جب بات ہی سمجھ میں نہیں آئے گی تو عمل کرنے کا جذبہ پیدا نہیں ہو سکتا ہے. سننے کا ثواب مل جائے گا، عمل کا موقع میسر نہیں آئے گا. اس لیے دین کی بات بہت توجہ کے ساتھ سننا چاہیے. ہماری آپ کی حالت یہ ہے کہ ہم دین کی بہت ساری باتیں سنتے ہیں، لیکن جب عمل کرنے کا موقع آتا ہے تو ہم ایک ضدی عورت کا کردار ادا کرتے ہیں. ضدی عورت کا مطلب آپ سمجھتے ہیں؟ ایک صاحب کی بیوی بہت ضدی تھی، شوہر جو کہتا تھا اس کے خلاف کرتی تھی. شوہر کہتا روٹی پکاؤ تو وہ چاول پکاتی تھی، شوہر کہتا سبزی پکاؤ تو وہ سالن پکاتی تھی. ستم والائے ستم، اس عورت میں ایک عادت یہ بھی تھی کہ دوپہر کا کھانا پکانے کے بعد ہر روز بلا ناغا کو اپنے مہکے جایا کرتی تھی. کیوں؟ ندی کے اس پار اس کی سسرال اور ندی کے اس پار اس کا مہکا. یہ غریب شوہر اس ضدی عورت کے ساتھ گزر بسر کر رہا تھا. برسات کا موسم آیا، سخت بارش ہوئی، ندی نالے پانی سے شرابو
सारा इलाका जल थल, ताहते नजर पानी ही पानी। अब शौहर सोचने लगा, आज ये दरिया पार करके मैका गई तो दरिया में डूब कर मर जाए, इसको दरिया में डूबने से कैसे बचाया जाए। अगर मैं मना करता हूं तो आदत की वजह से जाएगी, अगर मैं नहीं मना करता हूं तो जिद की वजह से जाएगी। जाना तय है तो डूब जाना तय है। शौहर ने बहुत गौर किया तो एक बात समझ में आई है कि जो मैं कहता हूं ये उसके खिलाफ करती है। लिहाजा बीवी के पास आकर के शौहर बोला, भैंस लेकर न जाना। तो उसने नहले पे दहला जवाब दिया, मैं जाऊंगी भैंस लेकर जाऊंगी। तो शौहर दिल ही दिल में खुश होने लगा, कम्बख्त डूबने से बच जाएगी। उसने भैंस को लिया, पहले दरिया में भैंस को उतारा, फिर भैंस की दुम के सहारे धीरे धीरे दरिया पार करना शुरू किया। जब बेगम का दरियाई सफर शुरू हुआ तो ये शौहरे नामुराद बे इख्तियार होकर दरिया के किनारे खड़े बेगम की दरियाई सफर मुलाहिदा कर रहे हैं। जब शौहर ने दरिया के किनारे खड़े होकर देखा कि बीवी भैंस की दुम के सहारे बीच दरिया में पहुंची, अब दरिया की लहरों ने ललकारा, दरिया के थपेड़ों ने दबोचा, तो इस बात से बे इख्तियार होकर शौहर बोला, भैंस की दुम को न छोड़ना। उस जिद्दी औरत ने भरी नदी में जवाब दिया, ये रही तेरी भैंस और ये रही उसकी दुम। उसने भैंस की दुम को छोड़ दिया। तीन गोता खाने के बाद मरे हुए मेंढक की तरह पानी के ऊपर। शौहर ने देखा बीवी तो मर गई है, चलो उसकी मुर्दा लाश ले आए। तो शौहर दरिया के किनारे रोता हुआ चला जा रहा था, सामने से चंद नौजवान आ रहे थे। उन्होंने चचा को रोता देखकर रोक कर पूछा, क्या बात? तो चचा ने कहा, हमारी बीवी दरिया में डूब कर मर गई है, मैं उसकी मुर्दा लाश लेने जा रहा हूं। तो जवानों ने कहा, चचा ये दरिया पश्चिम से पूरब की तरफ बह रहा और आप लाश लेने के लिए पश्चिम से उल्टे पूरब से उल्टे पश्चिम की तरफ जा रहे हैं। तो चचा ने कहा, जवानों तुम समझते नहीं, मेरी बीवी बहुत जिद्दी थी, जो मैं कहता था उसके खिलाफ करती थी, लिहाजा मरने के बाद उसकी लाश पूरब नहीं जाएगी बल्कि उल्टे पश्चिम की तरफ जाएगी। उन नौजवानों ने कहा, चचा इस बात का पता चल गया कि जिद्दी औरत के साथ रहते रहते तुम भी जिद्दी हो चुके हो, मगर मैं आप लोगों को जिद्दी नहीं समझता। हाँ, कुछ लोगों को तो मैं जिद्दी जरूर समझता हूँ, जो सही बात मालूम हो जाने के बाद और हक बात के वादे हो जाने के बाद गलत चीजों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं, ऐसे लोग यकीनन जिद्दी लोग। अब आप थोड़ी देर के लिए बिल्कुल संजीदा हो जाइए। वो तीन बातें मैं इंतजार के साथ अर्ज करता हूं। ये मुस्लिम शरीफ की मैंने हदीस आपके सामने पढ़ी। इस हदीस के रावी हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी साहबी। जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी साहबी वो साहबी हैं जिनके वालिद का गज़वे उहद में इंतकाल हो गया था, जो उहद की लड़ाई में शहीद हो गए। इनकी छोटी बहनें थी, वालिद पर बहुत बड़ा कर्जा था। इस हालत में जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने जिम्मेदारी संभाली। गज़वे खंदक के मौके पर अल्लाह के नबी और सहाबा खंदक की खुदाई कर रहे, भूख की वजह से परेशान जाबिर बिन अब्दुल्लाह अपने घर आए, बीवी से पूछा कुछ खाने के लिए है? तो बीवी ने कहा, हाँ थोड़ा खाना है और 8-10 लोगों के खाने के बराबर आटा। तो जाबिर ने कहा, अल्लाह के नबी भी भूखे हैं, मैं जा रहा हूँ नबी से कहूंगा,
कुछ लोगों को लेकर आप हमारे घर आकर खाना खा लीजिए। जाबिर ने जाकर के नबी को दावत दी तो अल्लाह के नबी ने कहा जाओ खाना तैयार कराओ, और सहाबा के बारे जाबिर से कहा जाओ तमाम सहाबा से कह दो कि जाबिर के घर में तुम सबकी दावत। वो तो आए थे चंद लोगों की दावत देने, और वहां पूरे घर में नबी ने सारे साथियों को जाबिर के घर की दावत का ऐलान कराया। जाबिर भाग करके अपनी बीवी के पास आए, कहने लगे गजब हो गया गजब। कहा क्या हुआ? कहा मैं तो चंद लोगों को दावत देने गया था, नबी ने पूरी जमात की दावत का ऐलान कर दिया। तो बीवी ऐसे अल्लाह पर यकीन रखने वाली थी, उसने कहा जाबिर नबी ने ऐलान करवाया है, तुमने तो ऐलान नहीं किया। कहा अल्लाह के नबी ने ऐलान करवाया। कहा अल्लाह के नबी ने ऐलान करवाया तो अल्लाह जानने वाला है, नबीउल्लाह समझने वाला है, हमारे लिए कोई परेशानी की बात नहीं। जाबिर ने बकरी दबा किया, आटा गूंद लिया रोटी पकने के लिए, अल्लाह के नबी सारे सहाबा को लेकर जाबिर के घर पहुंचे। जाबिर की हालत खराब, नबी ने जाबिर को करीब बुलाया, कहा जाबिर जिस देगची में गोश्त पक रहा है हमको उसके करीब ले चलो। अल्लाह के नबी ने अपना लुआब निकाला और थोड़ा सा अपना लुआब उस देगची में डाल दिया और जाबिर से कहा ये थोड़ा सा लुआब ले जाओ आगे में डाल दो। जाबिर ने थोड़ा सा नबी का लुआब ले जाकर गूंधे हुए आटे में डाल दिया। उसके बाद कहा जाबिर सुन, जब तक लोग खाना खाते रहे इस देगची को इस हांडी को आग के ऊपर से मत उठाना, ये हांडी आग के चूल्हे पर रखी रहे और इसी से सालन निकाल कर लोगों को खिलाते रहना। जाबिर ने नबी की हिदायत पर अमल किया। सारे सहाबा जो खंदक के मैदान से निकलकर जाबिर के घर आए थे सब आसूदा होकर खाने से फारिग हुए। जाबिर ने जब हांडी खोल कर देखा तो गोश्त उतना ही उतना और रोटी उतनी की उतनी बची हुई थी। ये क्या है? यह हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत। मगर मैंने कहा आपने सुना मगर ध्यान नहीं दिया कि मैंने आपसे क्या कह दिया, ध्यान दो। ये वाकया आपने सुना होगा पढ़ा होगा, मगर आगे जो बात मैं कहने जा रहा हूं वो कम लोगों ने सुना होगा, ध्यान से सुनो। नबी क्या करें, जाबिर इस हांडी को आग के चूल्हे से मत उतारना। आग का काम क्या है? आग के ऊपर केतली में पानी रख दो, आग जलती रहे तो पानी जलता रहता है, घटता रहता है, कम होता रहता है। कल आग ने हजरत इब्राहिम की जात पर असर किया, जब इब्राहिम को आग में डाला गया तो अल्लाह ने आग को हुक्म दिया है आग तू इब्राहिम की जात पर ठंडी हो जा, सलामती हो जा। हजरत इब्राहिम का मुजजा दुनिया ने देखा, मगर ये कमाल है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का कि आपने फरमाया हांडी चूल्हे के ऊपर आग के ऊपर हांडी रखी रहे, आग जल रही है मगर शोरबा घट नहीं रहा है, आग जल रही है मगर पानी कम नहीं हो रहा है। ये कमाल है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का। अगर इब्राहिम का मौजूदा आग पर जाहिर हुआ है तो हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल भी आग पर जाहिर। वो जाबिर कहते हैं कि एक दिन अजीब बात हुई। अब एक लफ्ज मैंने बोला जाबिर, यहां पढ़े लिखे लोग होंगे, कुछ लोगों के जहन में यह सवाल पैदा हो रहा होगा कि इन सहाबी का नाम ही सही नहीं तो काम कैसे सही हो सकता है। जाबिर के माना जालिम के आते,
जाबिर के माना जालिम। हम रात दिन बोलते हैं फला आदमी बड़ा जाबिर बड़ा जालिम, तो जब सहाबी का नाम सही नहीं है तो सहाबी का काम कैसे सही हो सकता, इनका नाम चेंज होना चाहिए। मगर याद रखो इनका नाम अल्लाह के नबी ने रखा है, जाबिर इनका नाम अल्लाह के नबी ने रखा है। और अल्लाह के नबी का मामूल ये था कि अगर उनके सामने गैर इस्लामी नाम वाला बंदा आता तो आप उसी मजलिस में उसका नाम चेंज कर दिया करते। चुनाचे अल्लाह के पैगंबर तशरीफ फरमा है, हजरत अबू हुरैरा है, इनका नाम शुरू में अब्दुस्सम सूरज के बन गए। नबी ने पूछा तुम्हारा नाम, तो अबू हुरैरा ने बताया अब्दुस्सम। कहा ये कुफरिया शिर्किया नाम है, आज से तुम्हारा नाम अब्दुल रहमान रखा जाता है। हजरत अली के घर बच्चा पैदा हुआ, नबी ने अली से पूछा लड़के का नाम क्या रखा, तो अली ने कहा लड़के का नाम हर्ब रखा, हर्ब के माने लड़ाई। नबी ने फरमाया नाम चेंज करो, लड़के का नाम हसन रखो। दूसरा लड़का पैदा हुआ, फिर अली ने हर्ब नाम रखा, अल्लाह के नबी ने नाम चेंज किया। नबी का मामूल ये था कि गैर इस्लामी नाम वाला बंदा आता तो आप उसका नाम तब्दील करके इस्लामी नाम रखा करते। अल्लाह के नबी गुजर रहे हैं, एक कुएं के पास से गुजरे, सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल ये भी एहसान है, इस कुएं का नाम भी शान है, भी शान के माना है खारा कड़वा। नबी ने कहा इस कुएं का नाम चेंज करो, आज से इस कुएं का नाम नौमान रखा जाता है, नौमान के माने है बूमदार ताजा। अल्लाह के नबी से कबीले के लोग मिलने आए, पूछा तुम्हारे कबीले का नाम क्या, आने वालों ने कहा हमारे कबीले का नाम कबीले बनू भैया, गैयान के माने सर्कस, रास्ते से हटा हुआ। नबी ने फरमाया आज से तुम्हारे कबीले का नाम बनू रुशदान रखा जाता है, बनू गैयान नाम चेंज किया जाता। अगर जाबिर का नाम गैर इस्लामी होता तो अल्लाह के नबी का मामूल ये बताता है कि आप इस नाम को बर्दाश्त न करती। फिर जाबिर का नाम सही कैसे, तो बात दरअसल ये है कि लफ्ज़े जाबिर उर्दू में भी बोला जाता है और अरबी में भी बोला जाता है। ऐसे अल्फाज जो अरबी उर्दू दोनों में बोले जाते हैं, गुमराह किस्म के लोग लफ्ज अरबी का लेकर माना उर्दू का सप्लाई करके लोगों में गुमराही फैला दिया करते हैं। जैसे लफ्ज़े जाबिर उर्दू में भी बोला जाता है और अरबी में भी बोला जाता है। उर्दू में जब जाबिर बोलते हैं तो इसके माना है जालिम, और अरबी में जब लफ्ज़े जाबिर बोला जाता है तो इसके माने है टूटी हुई चीज का जोड़ने वाला, टूटी हुई चीज का जोड़ने वाला। नबी की दुआओं में एक दुआ आपको मिलेगी, या जाबिर अल अजमिल कसीर, ऐ टूटी हुई हड्डियों के जोड़ने वाले। तो जाबिर टूटे हुए दिलों को तोड़ा करते थे, इसलिए उनका नाम जाबिर रखा गया। वो हजरत जाबिर कहते हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी खिताब करने के लिए आए, बयान करने के लिए। नबी का तरीका सिर्फ नमाज में या नबी का तरीका हर काम में? जाबिर कहते हैं नबी बयान के लिए आए तो नबी ने उम्मत को कौम को खिताब कैसे किया सुनो। जाबिर कहते हैं इदा खतब इहमरत ऐना वाला सौतू इस्तदहदब। नबी जब खिताब करते थे तो नबी की आंखें सुर्ख हो जाती थी, नबी की आवाज बुलंद हो जाती थी, नबी पुरजोश हो जाते थे, पूरे जुरात और हिम्मत के साथ पैगंबर अपनी बात पेश किया करते थे। नबी के बयान का तरीका यह था
ये नहीं कि नबी एक हाथ में तस्बीह के दाने लगता ले और दूसरे हाथ में मिसवाक की लकड़ी ले ले, इस तरह नबी बयान नहीं करते थे। जाकर कहते हैं नबी जब बयान करते नबी की आंखें सुर्ख हो जाती, नबी की आवाज बुलंद हो जाती, नबी पुरजोश हो जाते, इतना जलाल से पैगंबर खिताब करते थे, लगता था जैसे फौजी जैसे लश्कर का अमीर अपने साथियों को मुतलब्बे करता है, इस तरह पैगंबर खिताब किया करते थे। आज नबी ने बयान क्या किया? जाबिर कहते हैं नबी ने तीन बातें बयान की, सुनो। पहली बात अकीदे की, दूसरी बात अमल। अकीदे की बात क्या बताई? देखो दुनिया में जितने नबी आए हैं, ध्यान से सुनो, दुनिया में जितने नबी आए हैं हर नबी दीन दीने इस्लाम लेकर आया। हर नबी का दीन दीने इस्लाम है। अंबिया की शरीयत में इख्तिलाफ मिलेगा, नबियों के दीन में इख्तिलाफ नहीं मिलेगा। अमल करने के तरीके में इख्तिलाफ मिलेगा मगर नबी के दीन में कोई इख्तिलाफ नहीं। हर नबी ने अपनी उम्मत को बताया अल्लाह एक है, नबुव्वत रिसालत का अकीदा इख्तियार करो और कयामत का अकीदा रखो। कयामत यकीनी चीज है, कयामत से पहले आखिरी नबी आएगा, आखिरी नबी आने के बाद कयामत आएगी। जब तक आखिरी नबी आता नहीं कयामत आ नहीं सकती। अब अल्लाह के आखिरी नबी आ गए तो आपने अपनी उम्मत को ये अकीदा कैसे बताया? आपने अपनी उम्मत को कयामत का अकीदा बताया, बुइस्तु अना वसाअतु कहातैन, मैं और कयामत इन दो उंगलियों की तरह। जाबिर कहते हैं अल्लाह के नबी ने दो उंगलियां उठाकर इशारा करके दिखाया कि जैसे ये दो उंगलियां आपस में मिली है ऐसे मेरे आ जाने के बाद अब कयामत बिल्कुल करीब आ गई। अब कोई नया नबी आने वाला नहीं, नई शरीयत आने वाली नहीं, अब सिर्फ कयामत का आना बाकी। अगर जाबिर न बताए तो पूरी दुनिया मिलकर यह नहीं बता सकती है कि नबी ने कौन सी उंगली उठाई। जो लोग कहते हैं सहाबा के बगैर दीन हम समझ लेंगे वो जमाने के सबसे बड़े पागल लोग। अगर सहाबा न बताए तो दुनिया की कोई मसीह ये बता नहीं सकती है कि नबी ने मस्जिद नबी में कौन सी दो उंगली उठाई। जादू कहते हैं नबी ने सब बाबा शहादत की उंगली उसका बीच की उंगली उठाकर मिलाकर इशारा करके दिखाया जैसे ये दो उंगलियां आपस में मिली है ऐसे हमारे आ जाने के बाद अब कयामत बिल्कुल करीब आ गई। चुनाचे जब नबी ने यह हदीस मदीना में बयान किया उस वक्त से आज तक जब कोई आलिम यह हदीस पढ़ाता है तो जिस तरह नबी ने उंगली उठाई उंगली उठाकर इशारा करके दिखाता या कोई आलिम बयान करता है इस हदीस को तो नबी की उंगली उठाकर इशारा करने की सुन्नत पर वो अमल करता है। मुसलमानों जिस उम्मत ने अपने नबी की उंगली की पहचान कर रखी है और अपने नबी की उंगली के इशारे का लिहाज और ख्याल कर रखा है वो उम्मत अगर उस नबी के तरीके से आटेगी तो कभी कामयाबी नहीं मिल सकती। जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं इस तमहीद के बाद नबी ने असल बात शुरू की, मैंने सिर्फ तर्जुमा आपके सामने किया और मैं सिर्फ खुलासा अर्ज करता। जाबिर कहते नबी ने पहली बात क्या कही, फइन्न अस्दकल हदीस किताबुल्लाह, कलामों में सबसे सच्चा कलाम अल्लाह का कलाम। मैं एक सवाल करता हूं और मैं यकीन से ये बात कहता हूं, आप में से कोई जवाब नहीं दे सकता। मैं यकीन से यह बात कहता हूं, मैं जो सवाल कर रहा हूं इस सवाल का जवाब आपके बस की बात नहीं। मैं सवाल भी आपको बताऊंगा जवाब भी आपको बताऊंगा। सवाल हमारा ये है, नबी यहां कह रहे हैं कि कलामों में सबसे सच्चा कलाम अल्लाह का कलाम यानी कुरान मजीद,
قرآن اللہ کا کلام ہے مگر ایک عام آدمی آپ سے سوال کرے کہ قرآن کو تم اللہ کا کلام مانتے ہو ہمارے سامنے ثابت کرو کہ قرآن اللہ کا کلام ہے ہم کیسے مانیں کہ قرآن اللہ کا کلام آپ عام فہم انداز میں ثابت کر کے بتاؤ کہ قرآن اللہ کا کلام میں آپ کے سامنے ایسے عام فہم انداز میں ثابت کر لوں گا کہ قیامت تک کوئی مائی کلام اس کو غلط ثابت نہیں کر سکتا قیامت تک کوئی مائی کلام اس کو غلط ثابت نہیں کر سکتا ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے یہ میں ایسے ثابت کروں گا جیسے آپ اپنے ہاتھ کو پہچان کر اپنے ہاتھ کو جان لیا کرتی ہیں مثال کے طور پر میں آپ سے پوچھوں یہ آنکھ کس نے بنائی تو آپ کہیں گے اللہ دماغ کس نے بنایا اللہ ہاتھ کس نے بنایا اللہ اب میں دوسری چیز آپ سے پوچھتا ہوں یہ مائک کس نے بنایا انسان نے چشمہ کس نے بنایا انسان نے گھڑی کس نے بنائی انسان کچھ چیزوں کے نام ہم نے لیے تو آپ نے بھی سمجھ لیا کہ یہ چیزیں اللہ نے بنائی اور کچھ چیزوں کی طرف اشارہ کیا تو آپ نے بھی گواہی دیا کہ ان چیزوں کو انسان نے بنایا تو گویا ایک ہے اللہ کا کام اور ایک ہے انسان کا کام اللہ کے کام میں اور انسان کے کام میں فرق کیا اللہ کے کام میں اور انسان کے کام میں فرق کیا انسان کے کام کی پہچان یہ ہے کہ انسان کے کام کا جواب لایا جا سکتا کسی نے گھڑی بنائی تو دوسری کمپنی کھڑی ہوئی اس نے کہا اس نے نام واٹر گھڑی بنائی ہے ہم فرق کمپنی سے فرق طرح کی گھڑی بنا رہے ہیں تو انسان کے کام کا جواب انسان لا سکتا مگر اللہ کے کام وہ کام کہلاتے ہیں جس کا جواب ساری دنیا مل کر نہ لا سکے جیسے اللہ نے سورج بنایا ساری دنیا مل کر دوسرا سورج بنا دے نہیں بنا سکتی اللہ نے چاند پیدا کیا ساری دنیا مل کر چاند کا جواب نہیں لا سکتی تو جس طرح اللہ کے کام کا کوئی جواب نہیں ہے اسی طرح اللہ کے کلام کا بھی کوئی جواب نہیں اللہ کے کام وہ کام کہلاتے ہیں جس کا مقابلہ انسانیت نہ کر سکے اور اللہ کا کلام اس کو کہا جاتا ہے جس کا جواب ساری دنیا مل کر نہ لا سکے اسے قرآن کہا جاتا ہے دوسری بات نبی نے بتایا کہ زندگی گزارنے کے طریقوں میں دھیان سے سنو زندگی گزارنے کے طریقوں میں سب سے عمدہ طریقہ ہمارا طریقہ یہ کون کہہ رہا ہے نبی کہہ رہا ہے کہ زندگی گزارنے کے طریقوں میں سب سے عمدہ طریقہ ہمارا طریقہ اور نبی کے طریقے کو کیا کہا جاتا سنت ہم اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں اہل سنت تو اہل سنت وہ کہلائے گا جو سنت کے اوپر عمل کرتا ہوگا نبی کا طریقہ زندگی گزارنے کے لیے سب سے عمدہ طریقہ کہلاتا سماج میں جتنے رسوم و رواج مغنی کے جہیز کے طلاق کے دنیا بھر کے خرافات کوئی مائی کا لال ان کاموں کو نبی کی سنت سے ثابت نہیں کر سکتا اس کا سنت شریعت سے کوئی تعلق نہیں تو جب نبی کہتے ہیں زندگی گزارنے کے لیے ہمارا طریقہ سب سے اعلیٰ ہے تو ہمیں رسمی طریقہ اختیار نہیں کرنا چاہیے ہمیں رواجی طریقہ اختیار نہیں کرنا چاہیے بلکہ اللہ کے نبی کی سنت طریقہ اپنانا چاہیے سنت طریقے کی پہچان کیا سنو سنت طریقے کی پہچان کیا ہے میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ کہتے ہیں فلاں کام سنت ہے تو سنت طریقے کی پہچان کیا میں آپ کو ایسی پہچان بتاؤں گا کہ کوئی اس کو غلط نہیں بتا سکتا مثال کے طور پر نبی انٹرنیشنل ہمارے نبی انٹرنیشنل نبی بن کر آئے
तो आपका तरीका इंटरनेशनल कहलाएगा। दुनिया में जहां जहां मुसलमान रहेंगे वहां वहां नबी का तरीका मिलेगा, क्योंकि नबी पूरी दुनिया के इंसानों के लिए नबी बनकर आया, कुल आलम के लिए नबी बनकर आया। तो नबी का तरीका वो जो पूरी दुनिया के अंदर मिल जाए उसको नबी का तरीका कहते हैं। मिसाल के तौर पर नमाज से पहले अजान दी जाती है, नमाज से पहले अजान दी जाती है। दुनिया में आप कहीं चले जाएं, दुनिया के किसी कोने में आप चले जाएं, तो आपको इस बात का पता चलेगा कि मस्जिद में नमाज से पहले अजान दी जाती है, मस्जिद में नमाज से पहले अजान दी जाती है। मुसलमान कहीं भी रहे, किसी भी मुल्क का रहने वाला हो, जुबान उसकी कोई भी हो, कारोबार कैसा भी हो, मगर चूंकि नबी उसके आखिरी नबी है तो तरीका उसका वही होगा जो पूरी दुनिया के अंदर राई। फर्ज नमाज से पहले मस्जिद में अजान दी जाती, ये तरीका पूरी दुनिया में आपको एक तरह मिलेगा। मालूम हुआ यही तरीका नबी की सुन्नत है जो पूरी दुनिया के अंदर एक तरह पाया गया। और ये जितने रस्मी रिवाजी तरीके, ये सिर्फ जुग्राफियाई तरीके हैं, इलाके में क्षेत्र में पाए जाते हैं, दूसरे सूबे में पहुंच जाओ इनका नामो निशान नहीं मिलता है, इसलिए इनको आसमानी तरीका किसी भी मत पर नहीं कहा जा सकता। नबी फरमाते हैं जिंदगी गुजारने के लिए सबसे उम्दा तरीका हमारा तरीका। लिहाजा मुसलमानों, निकाह जो की इबादत है उसमें जितनी रस्मी चीजें हमने दाखिल कर रखा है उसको असली इबादत बनाने की कोशिश करो, उसके अंदर से रस्मी रिवाजी चीजें निकालो। नबी ने फरमाया सबसे गंदा तरीका जो हमारे तरीके के मुकाबले में नया तैयार किया जाए, शर्रल उमूर, सबसे गंदा खिलौना नाकाबिलेबार तरीका वो है जो नबी के तरीके के मुकाबले में चालू किया जाए। सुन्नत के खिलाफ जितनी रस्मी रिवाजी चीजें हैं वो सबसे गंदा तरीका है, सबसे बुरा अमल है, उससे बचने की जरूरत। जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं इन दो बातों को बयान करने के बाद अल्लाह के नबी ने तीसरी बात फरमाई। तीसरी बात क्या कहा? अना औला बिकुल्लि मुमिनिन मिन नफ्सिही व मालिह। मैं यानी नबी कहते हैं मैं हर मुसलमान के लिए उसकी जान उसके माल से ज्यादा करीब। हम हर मुसलमान हर मोमिन के लिए उसकी जान उसके माल से ज्यादा कैर खा। खुद मुसलमान अपनी जान का इतना कैर खा नहीं जितना नबी अपनी उम्मत के कैर खा। मैं अपनी उम्मती की जान से ज्यादा खैर खा हूं, जो बातें मैं कह रहा हूं वो खैर खा ही मैं कह रहा हूं। नबी ने आगे तीसरी बात क्या कही? मन तरका मालन फली अहली। जब कोई आदमी मर जाए, तरका वरसा छोड़कर जाए, तो वो तरके का माल उसके वारिस को मिलना चाहिए। तरके का माल उसके वारिस को मिलना चाहिए। आज जुमा के बयान में मैंने कहा तरीके का माल हम क्या तकसीम करेंगे? माल की पूजा का आलम हमारा ये है कि हम तरका में लड़की को हिस्सा नहीं देते। क्यों? उससे पहले हम अपनी बीवी का हक के बहर अदा नहीं कर पाए। इतना बड़ा मजमा है, अगर मैं हाथ उठवाऊं तो 100 आदमी इस मजमे में हमको आसानी से मिल जाएंगे जिन्होंने अब तक अपनी बीवी का हक़े महर अदा नहीं किया। मुफ्ती रियाज साहब से मसला आप पूछ लीजिएगा कि हक़े महर ये बीवी का खालिस हक है, शौहर के जिम्मे महर का अदा करना वाजिब है। अगर किसी ने बीवी का हक़े महर अदा नहीं किया और शौहर मर गया तो वो गोया अपने कफन की चादर में बीवी का कर्दा लपेट कर कब्र में सो रहा है, मैदान महशर में उसको ये कर्दा अदा करना पड़ेगा। अल्लाह के नबी कहते हैं मन तरका मालन फली अहली, मरने वाला मर गया,
तड़के में माल छोड़ कर गया तो वो तड़के का माल उसके वारिस को पहुंचना चाहिए। आज मुस्लिम समाज में लड़की को तड़का में हिस्सा नहीं दिया जाता। कुछ खानदान इलाके ऐसे हैं जो लड़कियों को तड़का में हिस्सा देते हैं। अक्सर मुसलमान तड़के में लड़की को हिस्सा नहीं देते, जबकि लड़की को एक गुना हिस्सा मिलता है और लड़के को तड़का में दो गुना हिस्सा मिलता। एक साहब ने कहा, नऊज़ बिल्लाह, ये तो इस्लाम की नाइंसाफी की बात कि लड़की को एक गुना, लड़के को दो गुना। जब लड़का लड़की उसी बात की औलाद है तो या तो दोनों को एक गुना मिलना चाहिए या दोनों को दो गुना मिलना चाहिए। लड़की को, लड़के को डबल, लड़की को सिंगल दिया जाता, ये इस्लाम का हुक्म इंसाफ के खिलाफ मालूम होता। ये परसूल की दुकान पर बैठने वाला इंसान अल्लाह के हुक्म को गलत बता रहा कि लड़की को तड़का में एक गुना और लड़के को तड़का में दो गुना। कहता इंसाफ का तकादा तो ये है, या तो दोनों का दो हिस्सा कर दिया जाए या दोनों का एक हिस्सा कर दिया जाए। हम ये कहते हैं ये तुम्हारे दिमाग की खराबी की पहचान है। अल्लाह ने जो फरमाया है वही हक़ इंसाफ। सुनो, लड़की को एक गुना क्यों दिया जाता और लड़के को डबल हिस्सा क्यों दिया जाता? वजह उसकी ये है कि लड़की का जब तक निगाह नहीं होता उस वक्त तक लड़की बाप की निगरानी में रहती है। लड़की का खाना, कच्चा, तालीम और तरबियत, दवा, इलाज सारा इंतजाम करना ये बाप की जिम्मेदारी। निगाह हो जाने के बाद मरते दम तक नफका, सुकना, दवा, इलाज, जरूरी जायज खर्चा, उसका नज़्म इंतजाम करना शौहर के जिम्मे है। तो लड़की को निकाह से पहले उसके बच्चे के जिम्मेदार उसका बाप है और निकाह हो जाने के बाद उसके जायज अखराजात का मुहैया करना ये शौहर की जिम्मेदारी। न निकाह से पहले लड़की के जिम्मे खर्चा, न निकाह के बाद लड़की के जिम्मे खर्चा। इंसाफ का तकादा तो ये है, औरत को तड़का में कोई हिस्सा नहीं मिलना चाहिए। जब खर्चा इसके जिम्मे नहीं तो हिस्सा इसको दो। मगर इस्लाम ने औरत की फितरत तबीयत की रियायत करते हुए जरूरत न होने के बावजूद लड़की को तड़का में एक हिस्सा दिया। क्यों? कभी ऐसा भी होता है कि बेशक शादी से पहले लड़की के जिम्मे खर्चा नहीं, निकाह के बाद शोहर खर्चे का जिम्मेदार, मगर कभी कभी ऐसा होता है कि खाला से मिल करके बहन का लड़का या लड़की मिलने के लिए आते हैं, रिश्तेदार मिलने आते हैं। औरत, लड़की का दिल चाहता है, औरत का दिल चाहता है कि ये बहन का बेटा है, बहन की लड़की है, इसकी हम कुछ खिदमत कर दें। तो शरीयत ने उसके लिए तरीका बताया कि लड़की को भी तड़का में एक हिस्सा दो। वरासत का माल जो लड़की को मिलेगा, फुल पावर इख्तियार लड़की को हासिल होगा, वो अपनी मर्जी के मुताबिक जहां जिस तरह चाहेगी खर्च करेगी। इसी तरह हक़ महर ये भी लड़की की मिलती है। लड़की अपनी सवाबदी पर इस रकम को खर्च करेगी, मगर माफ कीजिए बूढ़े हो गए, मगर बीवी का हक़ महर अदा न किया, उसने जवानी लगा दिया, जिंदगानी लगा दिया। मगर आप हैं माल के ऐसे पुजारी कि अपनी बीवी का हक़ महर देते नहीं, लड़की को तड़का में हिस्सा देते नहीं, नमाजें पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, मगर बंदों के हुकूक के बारे में हम इतने काहिल और इतने गाफिल हो चुके कि अपनी गलती का हमें एहसास नहीं होता। हुकूकुल इबाद का मसला बड़ा अहम है, इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया जब कोई इंतकाल कर जाए तो तड़के का माल उसके वारिस को मिलना चाहिए। मन तरक मालन फली अहली व मन तरक दल्लन औ ज़ियान फइलैया व अलैया। आखिरी बात कहकर मैं बात खत्म करता हूं। मन तरक मालन फली अहली व मन तरक दल्लन, और अगर कोई मरने वाला मरा, तड़के में उसने माल नहीं छोड़ा, कर्जा छोड़ा, तो अदा कौन करेगा? माल छोड़ा
तो लेने वाले बहुत दावेदार पैदा हो गए, और मरने वाला मर गया तड़के में उसने माल नहीं कर्जा छोड़ा, तो इसको अदा कौन करेगा? अल्लाह के नबी का हुक्म दे फरमाया, अगर कोई मर गया तड़के में उसने कर्जा छोड़ा है तो मुझे बताओ मैं उसके कर्जे की अदायगी का इंतजाम करूंगा। अल्लाह के नबी सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं सिखाते थे, इंसानियत की दुख दर्द को दूर करने के लिए और बेसहारा लोगों के लिए मजबूत सहारा बनकर सामने आते कि अगर कोई मरने वाला मर गया तड़के में उसने जायदाद नहीं छोड़ा कर्जा छोड़ा है, तो नबी कहते हैं मुझे बताओ मैं उसके कर्जे की अदायगी का इंतजाम करवाऊंगा। हम में से कितने लोग हैं जो अपने महल्ले में ये मालूमात रखते हैं कि फला साहब का इंतकाल हुआ है, उनके जिम्मे कर्जा तो नहीं? अल्लाह ने आपको दौलत दे रखी है, चुपके से खामोशी से उसके कर्ज की अदायगी के फिक्र करो। ये तरीका है हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये अमल अमीर और गरीब को करीब करने वाला, अमीर गरीब को करीब करने वाला अमल। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि कर्जे की अदायगी करना यह हमारी जिम्मेदारी। एक साहब का इंतकाल हुआ तो महल्ले में एक मनचला रहता था। सुबह के वक्त में मरहूम की बीवी जब मरहूम का कपड़ा लेकर के हाथ में रोने लगी कि मरहूम न रहे ये कपड़ा कौन पहनेगा, तो मंचला चलता हुआ चलकर आया, कहा भाभी परेशान ना हो, इस खिदमत के लिए खाकसार तैयार। दूसरा दिन हुआ, फिर बेवा ने मरहूम का कपड़ा उठा करके रोना शुरू किया, गम ताजा था जुदाई ताजा थी। तो फिर मंचला बोला भाभी साहिबा परेशान ना हो, इस खिदमत के लिए बंदे हकीर तैयार। जब तीसरा दिन हुआ और बेवा ने रोना शुरू किया कि मरहूम ने कर्जा छोड़ा है अदा कौन करेगा, मरहूम ने कर्जा छोड़ा अदा कौन करेगा, तो महल्ले में सन्नाटा मच गया। वो मनचला चल करके आया और महल्ले वालों को गैरत दिलाने लगा कि तुम लोग बड़े बेगैरत हो, एक काम हमने अपने जिम्मे ले लिया, महल्ले के सारे लोग मिलकर के उसके कर्जे की अदायगी अपने जिम्मे ले लो, उसके कर्जे की अदायगी अपने जिम्मे ले लो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर तड़के में कर्जा छोड़कर मरा है तो उसकी अदायगी का इंतजाम करना हमारा और हमारी जिम्मेदारी। और जिया या कोई मरने वाला ऐसा मरा लावारिस है, मोहलिक बीमारी में मुब्तला है, उसके पास कोई तीमारदार नहीं, ऐसे लावारिस लोगों का पुरसाने हाल कौन होगा? इमाम के पुरसाने हाल मिलेंगे, मगर ऐसा मुसाफिर जिसकी पहचान ही गायब हो, ऐसे लोगों का दर्द बांटने के लिए कौन तैयार? हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं समाज में ऐसे लावारिस मोहलिक बीमारी में मुब्तला लोग जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं, बताओ उनके इलाज का इंतजाम, उनके ठिकाने का इंतजाम करना यह हमारी जिम्मेदारी। ये जमीयतुल्लबा जिसकी दावत पर हम आप यहां जमा, इस जमात की पहचान और शान इसका निशान यह है कि बेकस लोगों के लिए ये सामान्य राहत बनकर, बेसहारा लोगों के लिए मजबूत ठिकाना बनकर ये जमात इसके कारिंदे अफराद सामने आते हैं। सैलाब आ जाए, जलजला आ जाए, जमीनी आफत आए, आसमानी आफत आए, तेज हवा चल जाए, मकान गिर जाए, आग लग जाए, फसल राख हो जाए, उस वक्त में इंसान बेबस और बेकस हो जाता, कोई उससे बात नहीं करता। ऐसे बेसहारा बेठिकाना लोगों के लिए सामान्य ठिकाना बनना, सामान्य राहत बनना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को जिंदा करना। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आज समाज में जो बेहिस्सीदारी, हमें उस बेहिस्सी को खत्म करने की कोशिश करना चाहिए
जैसे हम अपनी औलाद को दुनियावी तरक्की दिलाना चाहते हैं, अपनी औलाद को दीनी तरक्की भी दिलाओ। आज का मुस्लिम नौजवान, लड़का हो या लड़की, इस कदर बेराहरो होते जा रहे हैं, इस कदर बेराहरो आजाद होते जा रहे हैं। अभी मुफ्ती साहब रास्ते में जिक्र कर रहे थे कि मुस्लिम महलों में, गली में, नाली के किनारे, छत के ऊपर, चौराहे पर, होटल में और इसी तरह पार्क में, नालियों के किनारे खड़े नौजवान रात की तारीकी में नाली से बदबू आ रही है, मगर इस बेगैरत बेहया को एहसास नहीं होता, घंटों मोबाइल लिए नाली के किनारे खड़ा रहता। जिस मजहब में वक्त की इतनी अहमियत तो कीमत बताई गई कि वक्त से पहले नमाज नहीं पढ़ सकते, वक्त निकल जाने के बाद इबादत नहीं कर सकते, जिस मजहब में वक्त की इतनी कीमत समझाई गई हो, उस मजहब का मानने वाला नौजवान घंटों नालियों के किनारे खड़े होकर, होटलों पर बैठकर गप्पे लड़ाकर अपने वक्त को बर्बाद कर रहा है। मुसलमानों, नौजवानों, अपने अंदर से इस बेहिसी को खत्म करने की कोशिश करो। जो वक्त गुजर जाएगा दोबारा हाथ आने वाला नहीं। कब बीमारी आ जाए हम एक सजदे को तरस जाएंगे, कब बीमारी लग जाए हम मस्जिद आने से महरूम हो जाएंगे। अल्लाह ने ये सेहत अता फरमाई है, अल्लाह ने वक्त अता फरमाया है, अल्लाह ने दौलत अता फरमाई है, इसको अल्लाह के हुक्म के मुताबिक नबी के तरीके पर खर्च करने की कोशिश करो। और घर का हर जिम्मेदार, महल्ले का हर जिम्मेदार अपने पास पड़ोस के बारे में चौकस हो जाए, पता लगाओ, अपने तौर पर तहकीक करो, हमदर्दी के साथ जिनके बच्चों और बच्चियों में बेराहमी के असरात पैदा हो रहे हैं। एक बीमारी आजकल और बहुत ज्यादा, नशे की गोलियां इस्तेमाल करना, नशे के इंजेक्शन इस्तेमाल करना, नशे के टेबलेट इस्तेमाल करना, मुख्तलिफ नाम से मेडिकलों पर ये नशे की दवाइयां बिक रही हैं। मुसलमानों का नहीं, नौजवानों का बहुत बड़ा तबका इस नशे का आदि होता जा रहा है। जो कौम नशे की इल्लत में मुब्तला होती है, उस कौम के नौजवान बेअसर हो जाते हैं। ये नशे की चीजें जवानी को आग लगाने वाली, पैसे को आग लगाने वाली, खानदान के नाम को मिट्टी में मिलाने वाली, इसलिए इन चीजों से बचो। जमीयत उलमा ने इस्लाहे मुआशरा के प्रोग्राम में ये निजाम भी शामिल किया है कि मुस्लिम नौजवान बच्चों और बच्चियों से नशे की आदत को छुड़ाया जाए। फजूल वक्त बर्बाद करके अपने कीमती सरमाए को जाया कर रहे हैं, उनके अंदर एहसास बेदारी पैदा की जाए। मुस्लिम खवातीन अपने आप को इज्जत पर्दे का पाबंद बनाए। अगर मियां बीवी में छोटा बहुत मामूली सा इख्तलाफ चल रहा है तो उसको घर के आंगन में सुलझाने की कोशिश करें, उसे मार्केट मैदान में उतार कर अपना और खानदान का नाम मिट्टी में मिलाने की कोशिश न करें। अल्लाह ताला हम सब के दिलों में एहसास जिम्मेदारी पैदा फरमाए, अमल की तौफीक मरहमत फरमाए। इंशाल्लाह इन बातों पर अमल करेंगे भाई, हाथ उठा। माशाल्लाह हाथ उठाने में बहुत माहिर, मगर जैसा मैंने शुरू में कहा था कि बीवी बहुत जिद्दी थी, शौहर जो कहता था उसके खिलाफ करती, कहता रोटी पकाओ तो चावल पकाती, ना सालन पकाओ तो सब्जी पकाती। आप वो किरदार इख्तियार न कीजिएगा, जो मैंने कहा है वही कीजिएगा, और जो मैंने नहीं कहा है वो न कीजिएगा। हुक्म अल्लाह की मानो, तरीका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार करो, इस तौर पर जिंदगी गुजारो। अल्लाह ताला हम सबका खात्मा बिल खैर फरमाए, परेशानी दूर फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।